व्हाट्सएप वॉइस मैसेज का आवाज़ नहीं आ रहा है, कैसे आप ठीक करें। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपको कोई व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज सेंड करता है तो वो जो वॉइस मैसेज है वो सुनाई नहीं देता है। ठीक है, उधर से कोई भी सेंड करता है सुनाई नहीं देता है, आप इधर से भी यहाँ पर सेंड करने जा रहे हैं तो यहाँ पर सेंड नहीं हो पा रहा है। तो चलिए अब इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया जाएगा, इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज नहीं आ रहा है, आप कैसे ठीक करेंगे। यहाँ पे आवाज़ भी नहीं आ रहा है, उसे आप कैसे ठीक करेंगे। सबसे पहले मैं व्हाट्सएप को ओपन करता हूँ और यहाँ पर मेरा फ्रेंड जो है कुछ वॉइस मैसेज भेजा है, तो यहाँ पे आप क्लिक करते हैं तो ये जो है आप देख सकते हैं ये सुनाई नहीं दे रहा है। ठीक है, इस तरीके से ये सुनाई नहीं दे पा रहा है। अगर आप यहाँ पे वॉइस मैसेज सेंड करने जा रहे हैं तो इस तरीके का प्रॉब्लम आता है। ठीक है, तो आप इसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसको ठीक करना काफ़ी आसान है। अगर ये प्रॉब्लम ठीक नहीं होगा तो मैं आपको लास्ट में इसका फुल प्रोसेस बताऊंगा कैसे सही से ठीक किया जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे सर्च पे क्लिक कीजिए और टाइप कीजिए व्हाट्सएप। ठीक है, इस तरीके से व्हाट्सएप सर्च करें तो आपके सामने व्हाट्सएप आएगा। तो इसे व्हाट्सएप को आप अपडेट कर लीजिए, क्योंकि क्या होता है ना, कभी कभार व्हाट्सएप को अपडेट ना करने के कारण व्हाट्सएप में कोई ऐसा बग आता है जिसके कारण जो है हम कोई भी अच्छे से काम नहीं कर पाते। तो व्हाट्सएप को आप जो है हमेशा अपडेट करते रहिए, इससे आपका व्हाट्सएप काफ़ी अच्छा काम करेगा और कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप अपडेट कर लीजिए। तो अब जो है हमारा व्हाट्सएप अपडेट हो गया है। ठीक है, अपडेट होने के बाद अब आप क्या कीजिए, यहाँ से इसे कट कीजिए और कट करने के बाद आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आइए। ठीक है, फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिलता है। आप नीचे आइए थोड़ा सा और ये एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप्स का। आप जैसे कि देख सकते हैं इस ऐप्स पे क्लिक करना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, आपको इस मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स पे क्लिक कर देते हैं ना तो ढेर सारा एप्लीकेशन आपको मिलेगा। यहाँ पर काफ़ी सारा एप्लीकेशन है और ये जो एप्लीकेशन सब है ये आप ही के फ़ोन का एप्लीकेशन है। तो अब आपको सर्च पे क्लिक करना है और व्हाट्सएप सर्च करना है। ठीक है, व्हाट्सएप सर्च कीजिए, व्हाट्सएप यहाँ पे आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने इस तरीके का पेज मिलेगा। आप जैसे कि देख सकते हैं सबसे पहले आपको जो काम करना है वो यहाँ पे स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टोरेज वाला ऑप्शन नीचे भी मिलेगा ऊपर भी मिलेगा, तो आप ढूंढ लीजिए, इस पर आप क्लिक कीजिए और क्लियर डाटा पे क्लिक करें और यहाँ से क्लियर कैच कीजिए। क्लियर ऑल डाटा आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, इससे आपका चैट वगैरह डिलीट हो जाएगा। ठीक है, तो आप क्लियर कैच पे क्लिक कीजिए, ओके कर दीजिए। इतना काम करने के बाद फिर बैक आइए और यहाँ पे ऐप परमिशन का बटन है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से जितना भी परमिशन दिख रहा है ना सबको इस तरीके से जो है अलाउ करना है। यहाँ पे इस तरीके से ये अलाउ नहीं रहेगा तो आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद बैक आइए और बैक आने के बाद यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है, इसको भी चालू कर देना है। इसके बाद नीचे में 4 स्टॉप का ऑप्शन दिख रहा है तो आपको 4 स्टॉप पे क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। बस आपका काम हो गया। अब यहाँ पे आप क्या कीजिए, यहाँ पर व्हाट्सएप ओपन कीजिए और अब यहाँ पे आप कोई भी मैसेज सेंड करेंगे, वॉइस मैसेज हो या फिर कुछ भी हो, तो वो आपको यहाँ पर सुनाई देगा। जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करके सेंड करते हैं तो आप देख सकते हैं ये हमने सेंड किया तो ये जो हमारा मैसेज है वो यहाँ पर चला जाएगा। देख सकते हैं मैसेज चला गया और ये जो है सुनाई भी देगा। इस तरीके से जो है आप यहाँ पर व्हाट्सएप पर भेजे हुए वॉइस मैसेज को सुन सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।